अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। अच्छा व्यूवर्स, आज हम पाकिस्तान की उन सेलिब्रिटी के बारे में बात करेंगे जिन्हें बारिश का मौसम बेहद पसंद है। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो एंड तक देखिएगा और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाएँ ताकि मेरी मज़ीद नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हीरा मानी को बारिश का मौसम बेहद पसंद है और वो बारिश का मौसम एंजॉय करने के लिए सड़क पर आ गई हैं और उन्होंने बारिश के मौसम में खूबसूरत सी तस्वीरें लीं और अपने फैंस के साथ ये बारिश को एंजॉय करते हुए अपनी तस्वीर शाया की हैं। ऐमन खान को भी बारिश का मौसम बेहद पसंद है और वो बारिश में बहुत एंजॉय करती रहती हैं। आप ऐमन खान की बारिश की तस्वीरें देख सकती हैं। ऐमन बहुत ही खूबसूरत लग रही है बारिश के मौसम में। हिना अल्ताफ़ का कहना है कि मुझे भी बारिश का मौसम बहुत पसंद है और मैं बहुत एंजॉय करती रहती हूँ। आपको भी बारिश का मौसम पसंद है कि नहीं, मुझे कमेंट करके बताएं।